बियर भी लेनी है, कोई गुलाल भी लेना थोड़ा बहुत। नहीं लेना बियर मिलेगा तब ना, दुकान खुला कहाँ? दुकान मिलेगा तब ना सर, देखते हुए जा रहा हूँ मैं। कागज तो मेरे पास कौन से, जब आपने मेरे को कहा ना तो कागज चढ़ी, फिर सवेरे मेरे को पता था बैठो कृष्ण ने फोन क्यों उठाना, ये देखो उसको फोन किया कृष्ण को। तो इसका इंश्योरेंस तो है वैसे, लेकिन उसने मेरे को फोटो भेजी थी, ओरिजिनल कॉपी नहीं है मेरे पास। मेरे पास नहीं है सर, ये तो नहीं वैसे है इसका इंश्योरेंस हुआ है। तो कृष्ण ने वहाँ से मेरे को उससे कंपनी से वो करके ना फोटो लेके मेरे को व्हाट्सएप कर दी थी। आपको फोटो जैसे डिलीट कर देते हैं, हाँ वो तो डिलीट हो जाता है। फिर मैंने कृष्ण को फोन किया, मुझे दोबारा फोटो भेज देगा, वो उठाया नहीं फोन। मेरे पास भी फोटो चल जाती है सर, फोटो चल जाती है आजकल, अलाउ कर दिया ना इस चीज़ का। कोई भी डॉक्यूमेंट हो आपका मोबाइल के अंदर, अगर आपके पास फोटो है ना उसकी, डीएल को छोड़ के, चाहे आरसी हो, चाहे आपका इंश्योरेंस हो, चाहे पोल्यूशन हो। मेरा तो डीएल भी नकली है मेरे पास, ओरिजिनल डीएल मेरा यहाँ है ही नहीं। हाँ मेरे पास है ही नहीं डीएल। मेरे पास भी नहीं है, मेरे पास है। इधर देखो सर, आपका इधर से डीएल भी नहीं है सर आपके पास। ले ले फिर यहाँ से, ले लेते हैं सर, फिर और क्या है, अभी पी लेंगे सर। और फिर मैं तो सर कभी इतनी सुबह क्या रात को कुछ ही नहीं ली थी हमने सर, नहीं से ली थी। कहाँ से आया इतना कुत्ता? हिमांशु आ रहा है सर? जा रहा है। कल बात करेंगे ना, कल सर से बात करूँगा एक बार, हालांकि उन्होंने मना कर दिया। कल मैं और नीरज यही बात कर रहे थे कि चाहे उसकी टाइमिंग की प्रॉब्लम है हिमांशु की, लेकिन जो काम मतलब जो जिस तरीके से मतलब जो उससे उम्मीद थी, जिसको लेके उसको अपॉइंट किया था, उससे मतलब बेटर उसने रिजल्ट दिया। रिजल्ट तो उसमें नो डाउट है, नहीं वो वास्तव में उसने अपना सर सफल हो गया उसको करना, रिक्रूट करना। नहीं तो सर कई बार ये होता है कि अपना चैनल अभी तक डीमोनेटाइज ना होता तो भी तो आप चल ही रहे थे, आप तो ये मान के चल रहे थे अपना 8-9 महीने साल तक भी हो जाए तो भी तो वही होता है ना। पता है क्या, टीम वर्क होता है ना, टीम वर्क के में भी मतलब उसका रिजल्ट मतलब उसका रोल जो है ना, जो उसका मतलब जो उसको निभाना चाहिए था उसने निभाया। फैमिली के साथ रहते हो? मैं अकेला रहता हूँ। अच्छा, फैमिली कहाँ है आपकी? शादीशुदा हो आप? मैं सिंगल। सिंगल हो? गर्लफ्रेंड कहाँ रहती है आपकी? मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। अच्छा, रिकॉर्ड हो रहा है इसलिए बोल रहे हैं ऐसा? नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, आप बोल सकते हैं। ये तो मैं फेसबुक पे डालूंगा। अच्छा, कोई गर्लफ्रेंड नहीं है? नहीं। जिंदगी में सबसे ज़्यादा जरूरी है खरीदना, क्या नहीं सर? नहीं, सारी चीजें मायने रखती है, लेकिन पता क्या है,
नहीं भी काम के साथ मैं ये कह रहा हूँ कि जब भी टाइम मिले आउटिंग इसलिए जरूरी हो जाती है, आपका माइंड रिफ्रेश हो जाता है। वो जो पता है कि अपनी बॉडी भी तो मतलब मशीनरी की तरह है ना, हाँ उसको भी तो थोड़ा सा चाहिए ना। अब ये देखो ना, ऑटोमेटिक चीजें वो काम करती हैं। अब अपन ने प्लान एक बनाया बुंगलो परसों, यार बुंगलो पर जाएंगे, बुंगलो यार होली पे बुंगलो यार बुंगलो आउटिंग पे जाएंगे। इनको मैंने कल बुंगलो कहा सुबह अपन निकले, अभी तो नहीं है सर, परमाणु ही है, अभी तो 13 किलोमीटर पर है। टिम्बर ट्रेन जो है, टिम्बर ट्रेन है ना, अच्छा ये परमाणु आ गया। ये सर पक्के पहाड़ हैं क्या सारे के सारे? तो बनाया हुआ है क्या सर? नहीं पक्के का इन द सेंस दो तरह के होते हैं ना, पक्के और कच्चे, है ना सर? पक्के का मतलब ये है ना पूरा पहाड़, इन द सेंस ये टूटेगा नहीं वो, ये खिसकते तो रहते ही हैं। हाँ खिसकते हैं पहाड़ भाई, उधरती है ना चीज तो। ग्लास भी साफ नहीं है ना ये। जान दो सर सीधा, जान दो पर्ची कटनी है सर। आगे रोकते ही नहीं फिर नहीं शुरू कर देते हैं ना वैसे सर। बियर तो वो ऐसे नॉर्मली पीते ही रहते हैं, वही पीता है ना वो पानी के बदले। वो पता है कि अपने यहाँ पे एक स्वीट्स की शॉप आएगी सर, आगे चल के ना, थोड़ा सा आगे चल के मैं और अंक वहाँ बैठे, वहाँ बाहर बैठ के सर बड़ा पॉइंट अच्छा था। In 2.2 kilometers, keep right onto NH5. Let's be attention. बाकी वो बहुत माड़ा किया, मेरे को बहुत मतलब गंदे वाला फील हुआ जो मतलब कल परसों वो किया ना बोर के अरुण नागपाल, उसको नागपाल और रात भी मेरी बात हो रही थी सर, इन्होंने मिट्टी करा ली किसानों ने अपनी, और ये करवाया सर झारखंड में। नहीं कराया है, लेकिन वो पता है क्या, ये मतलब हद है ना लिमिटेशन की, मतलब और गंदा हो गया और छोड़ेगा नहीं बीजेपी। अब आप ये सोचो सर कि उस बंदे के कितने नंबर बन गए बीजेपी भी आगे, वो तो स्टार बन गया कि वो अप हो गया, हाँ अपनी बेइज्जती करा के गंदे तरीके से। सर पूरा ही नंगा करके था उसको। हाँ। तो पूरा मतलब पहला गिर लगा सर्विस कराने वाले तो थोड़ा सा प्रॉब्लम तो है गाड़ी में सर, वो तो अप हो गया सर, और उसके साथ माड़ी बड़ी करी सर इन्होंने। मतलब वो उतना वो नहीं करना चाहिए था जितना, इतनी कोई लंबी थोड़ी कहानी थी नहीं जितना उन्होंने कर, और वो कह रहे हैं कि यही रोक लूँ गाड़ी एक साइड में क्या? नहीं सर आगे चलो थोड़ा सा, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे एक स्वीट शॉप आएगी सर, और वहाँ रोक लेंगे, वहाँ कुछ खाने को मिल जाएगा अपने को ना, बढ़िया। मेरे ख्याल में ठीक था ये, वही पॉइंट आ गया ना। ये तो वो टिम्बल ट्रेन वाला है सर, ये तो अंदर फिर वो बहुत कॉस्टली, ऊपर आपको नहीं जाना नहीं सर। ये बना हुआ है वो, हाँ यही रुका था सर मैं, नीरज को हाँ नीरज जी यहाँ से ऊपर जाते हैं ये मतलब बिल्कुल 5000 मीटर तक ऊपर मतलब वो जाता है टिम्बर ट्रेन। अच्छा, और वो ऊपर में रेस्टोरेंट बना हुआ है, वहाँ पे दिख रहा है वो बड़ा बड़ा, वहीं पे जाता है वो। ट्रेन ऊपर जाती है नीचे ऐसे आती है। अच्छा,
कितना लेता है वो? पैसा ले रहा होगा। वो 700 रुपये लेते हैं। मैं तो तब आया था जब 650 रुपये था। हाँ भाई मैं भी जब आया था तब 700 रुपये 650 700। नकुल और वो बाहर खड़े हो गए, वो गोरू था एक साथ लड़का। वो नकुल पता क्या कहे कि मेरे को तो बुखार है, मैं तो नहीं मगर बुखार तो ही नहीं तेरे को। कर रहे थे वो गंदे वाले तरीके से। क्यों? वही बात है ना, शुरू में जैसे डर बैठ जी। अब जैसे इस पॉइंट से निकले ही थे हम। अब जैसे आपने मतलब जैसे बियर खोल ली नहीं, पहले ही कह दो यार मतलब यार ये तो मतलब ये तेज है ये। तो वो ना पूरे भी बैठ तो उसमें ना मतलब बैठे लगता था 20 मिनट का रास्ता है वैसे। तो मैं तो गेम खेलते हुए ना सिर नीचे कर रखा उसमें मतलब टिम्बर ट्रेल में। अच्छा बैठ गए थे? हाँ मतलब चढ़ तो गई थे, बल्कि नज़ारा लेना चाहिए था सर। कर रहे थे वो हैं। यहाँ पे बस थोड़ी सी आगे आएगा सर अब पॉइंट 1। जो उसकी गोपाल जी की बात कर रहे हैं। हाँ वो गोपाल जी है ना। आप भी पूरा ध्यान रखते हो सर है ना? नहीं मैंने तो ये बोर्ड देख के मतलब दिमाग में आ गया। गोपाल जी वैसे स्वीट्स के नाम से फेमस है ना। और वो मेरे को ये नहीं ध्यान सर पक्का तो गोपाल जी था या कोई और था। लोग देखो सर इतनी सुबह सुबह यहाँ आते रहे यही गाड़ी दिखने लग गया। आप ही थोड़ी भी मतलब 3 गति है। वो तो मेरे लिए इतनी सुबह सुबह आने के लिए। लेकिन मजाक की जो बात है, लोग पता क्या है अपने तो नजदीक है ये चीज भी आप घंटे भर में पहुंच गए। लोग इस चीज को आप ये देखो ना जो महाराष्ट्रियन है या मतलब लोग इवन गुजरात से या राजस्थान से हिमालय की वादियाँ होगी आप ये तो अपने से लिहाज से हिमालय तो मतलब सबसे बेस्ट ही है। उत्तराखंड के अंदर तो ये है ना कि मसूरी है घूमने के लिए मतलब जगह है, मतलब नैनीताल हो गया। नैनीताल बढ़िया सब जगह। हाँ नैनीताल ठीक है, मतलब है हिल एरिया ही। रास्ता मोड़ने का यहाँ से तो अपने को पता है जो अपने कट लिया था ना पहला लेफ्ट साइड में, वहां से मुड़ना पड़ेगा ना पिंजौर से ही। पिंजौर से मुड़ना पड़ेगा। और तरह के सर इधर तो ये मतलब कुदरती चीज तो कुदरती होती है ना। वही होता है जैसे अब मतलब अगर
दूध पीने की मतलब आती हैं, और एक आप दूध पिए भी मतलब उस तरीके का दूधी का लिया हुआ, एक थैली का पिए, और एक फिर दूसरा भी मतलब कहीं गांव में जाके मतलब पिए नेचुरल, मतलब नेचुरल का मतलब ये मतलब हम लोग प्योर जो पिए रास्ता दिखाते हुए लोगों को। बाहर से गंदा है, जब रुकेंगे तो साफ कर देंगे इसको। ये वो है थोड़ा सा शीशा खराब हो रहा है बारिश से। खानी है मैगी, खानी है इस पे है सर कुछ। मैं आमतौर पे मैगी खाता नहीं, लेकिन लोग थोड़ा सा मैगी तो क्या कुछ और भी होएगा सर, काम चल जाएगा। वो वाला पॉइंट कहाँ है सर, आया ही नहीं वो, आगे है मुझे लग रहा है, एक थोड़ा सा आगे चल के आया। वो तो आप कह रहे थे ना, वो तो पीछे रह गया टिब्बर ट्रेल वाला। तो नहीं टिम्बल ट्रेन तो पीछे रह गया, जो मैं कह रहा हूँ सर स्वीट्स वाला हाँ जहाँ हम रुके थे, कहीं कब भी ना गया, अपने को पता ही ना लगा हुआ है ना वो सर। आपने गौर भी नहीं किया ना फिर। थोड़ा सा ऊपर दिखाई नहीं तो आई था ही नहीं इधर, आगे होगा। नहीं नहीं वो पता है क्या, कई बार अपने नहीं ध्यान रहता ना, तो सेम डेस्टिनेशन पे मतलब अपन रुके होते हैं उस जगह पे। ध्यान नहीं, क्योंकि वहाँ पे बैठ के तो सर व्यू ही बड़ा अच्छा था, बैठने की भी जगह थी सर वहाँ। अब ये मतलब वैसे तो सारा एरिया मतलब अच्छा ही है, हाँ अच्छा ही है। लेकिन एक जगह पे रुक के भी मतलब उसको निहारोगे तो ज़्यादा बेटर लगेगा। और एक बात और देखो सर, आप रोड इन्होंने फर्स्ट क्लास बना दी है वैसे। मैं यही कह रहा हूँ सबसे बेस्ट यही चीज़ है। ये में बना रहा है, इसके ऊपर चढ़ने वाला बना रहा है वो। मोड़ दूँ फिर? मोड़ ही लो सर फिर, क्योंकि वो ना इतनी आगे था नहीं पॉइंट, जो मेरे को आइडिया है। 30 किलोमीटर आगे होंगे आप आगे। उससे हाँ वहाँ परमाणु से टिम्बर ट्रेल से हाँ 10-20 कहाँ 2-3 किलोमीटर ये हैं ना, 10 किलोमीटर नहीं होगा, 4-5 किलोमीटर मैक्सिमम। इसमें पता नहीं लगता ना कि हम लोग हाँ ये बहुत लेट निकलते हैं यहाँ से। खतरनाक वाली मिली है सर वीडियो। मजा ही आ गया, निशाना लगने के बाद सब तुक्का लगने के बाद और भी नजारा आ गया। जो चीजें नेचुरल ना वो नेचुरली हाँ बड़े मतलब अच्छी लगती हैं बाद में। तो सर अपना थोड़ा सा व्लॉग तो बना है ना, एडिट करूँगा प्लीज। मोरनी की तरफ जाएंगे सर, उधर से ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और सर फिर वहाँ भी निकाल ही जाता है बड़ा। आप अपनी बियर पी लो सर। हाँ नहीं तो वो जलालाबाद वालों की लैंग्वेज सुनी कितनी खतरनाक होती है ना सर, है ना, गंदली है ना, क्या बात नहीं भाजी आप जान दे सी मैं और प्रिंस क्या नजारे लिए इस बात से।
वायरल हुआ था फेसबुक पे और यूट्यूब पे, जिसको वो कह रखा है कि बातचीत हो रही है, कह रहे होते हैं कि मैं मिलने से जाना है। अच्छा हाँ वो कहती मिलने से जाना है। अच्छा वो लड़की कहती है ना, लेडीज वो लेडी को आके बोलती है मिलने से जाना है। बाकी से जेंट्स खतरनाक वाला बोलता है। गंदियाड़ी की था ये हमारे कितने जानते पे कॉल काल नहीं मान दो। ये रुकूं क्या? यहाँ तो बस सर कुछ खाना तो रुके, अगर चलना तो फिर चले। बढ़िया हो गया सर, सुबह सुबह है ना बेड़ा हो गया अपना। नहीं, एक पता कि अच्छा क्या हो गया, बेटर ये चीज होगी कि वो आप जल्दी आ गई। हाँ ये वो पूरा एरिया फिर नंबर ट्रेल बड़ा वो दिख रहा है। सर हम यहाँ से निकले थे, इस रेड लाइट में मेरी बहन सुन के पुलिस वाले, पुलिस ने कुछ कहा नहीं उस टाइम। सर ये रास्ता ऐसे हाँ ऐसे घूम के जाना था। गलत तो नहीं आ गया, नहीं सही है उधर नीचे तो नहीं जाना था। ना ना नीचे क्या करेंगे अपने? सर मेरे को लग रहा है नीचे जाना था अपने को सर। ना ना सही है। हाँ अपने तो परमाणु से होके अपन उधर ही जाना है, मोरनी वाले रास्ते पे जाना हाँ है। हाँ सही है। नीचे कहाँ जा रहा है वो? नीचे वाला रास्ता? नीचे बढ़ाओ, नीचे शहर बढ़ाओ, में था। वो जा रहा है अम्बाड़ा और वो दिल्ली। अच्छा नीचे हम बात नहीं जा रहा। इतनी सी वीडियो बना के 30 आ गया। छोटे से क्षण पे भी आ जाता सर आपके मुर्गे के अचार बने लेने हैं तो। तो पता क्या आज तो पता क्या मुर्गे का अचार और मूंग तो वो नहीं चाहिए, अब तो पता क्या थोड़ा सा ना गुलाल चाहिए। लाल तो ले ही लें सर, आके ले लेंगे। तो वो रंगत आनी जरूरी है ना। सर एक वो कल सर मेरे वो पांचे का काम करवा दो सर, बालों वाला। बालों वाला मतलब? वो पता क्या कल मैं उनसे जीजा जी से बात करके ना, और यार इतना परेशान ही कर रहा है। आप ले ली अपॉइंटमेंट में ले रखी है यार, तू आ तो सही। मैं तो उसको ये कह रखा है
बाल लगाना क्या? इधर भाई ये सारी वीडियोस मेरे को दे देना। अच्छा है ठीक। तो मुझे कुछ चाहिए हो। अब पापा को नीचे जाना चाहिए था उस टाइम। जाना तो नीचे चाहिए था। हाँ मुझे कहा था ये काल का आ गया सर। वहाँ से आगे कल का ही है। मैंने उस टाइम कहा था भी आप शायद गलत आ गए क्योंकि आप ऊपर चढ़े थे ना। अब फिलहाल तो आपको परवाणु है लेकिन वो चलो कोई नहीं। ये परवाणु है सर। ये पहले तो आया नहीं था जाते हुए जो है ना सर। जाते हुए नहीं आया था। जियोग्राफी ना इधर से कालका हरियाणा में है ना, मोरनी हरियाणा में है, ये उसमें है। समझ नहीं आ रही कहानी सर। साथ लगता हुआ एरिया है ना, हिमाचल के साथ लगता हुआ एरिया है ना। जैसे सिरसा के साथ डब्बा हो गया ना।
कैप लगा ही लो आप। मोरनी का लगाऊं सर? सर ये राउंड में जाना था। कोई बात नहीं सर, अब जान दो। जान दो सर। 15% वाली पी रखी है। हाँ 15% वाली पी रखी है, इतना तो चलता ही है। यहाँ से 37 किलोमीटर है सर। 1 घंटे का रास्ता है सर यहाँ से, कोई दिक्कत? क्या दिक्कत है? चलो फिर सर। तो टाइम भी कोई ज़्यादा नहीं है, 8 बजे हैं सर। कोई तो बहुत मेमोरी पड़ी होगी, आपको फोन किया ना मैंने। मेरा तो पड़ा है। मेरा भी फुल है, अभी पड़ा है सर 256 GB अपने पास। यहाँ कोई चक्कर नहीं है सर, देखना मास्क का। अनिल भी नहीं डंडा है। लेफ्ट होना है सर, आप ध्यान रखना। लेफ्ट अभी अंदर से लेके जाएगा अपने को नज़ारे बड़े जगह। यहाँ से लेफ्ट हो जाओ सर, आगे से पंप के आगे से वाले हाँ ये रोड में उस रोड में मिला देता है ये। लेफ्ट हो जाओ सर। वो हाईवे पकड़ा देगा ये। In 1.4 kilometers, turn right. आगे जाके वो वही आई भी आगे ना। इससे आप आए थे? बीच कर गया हुआ है सर। हाँ वो दिल्ली गया हुआ है। इस बार तो जल्दी चला गया वो। कुछ तो वो होली करके चला गया ना फिर। ये लोग होली ज़्यादा मनाते हैं ना, सीधे ही जाना चाहिए। यहाँ से हमें कॉल आते होते हैं। ये तो कल का शेर है ना। कल का है।
आधे घंटे का ही रास्ता है सर, है ना? हम बिल्कुल बगल में ही रह जाते हैं ना, पंचकूला, कालका और चंडीगढ़। ट्रायंगुलर सा मामला है ना, जैसे खरड़ हो गया, माली हो गया। से घुसना पड़ेगा रोड पे चढ़ने के लिए, बीच से। पुल के नीचे से हो जाएगा ना, पुल के नीचे से रोड पे चढ़ जाएगा। हम इधर से तो सारा ये कवर करके गए थे, ये कंगू वाले हैं। टर्न राइट ले लो सर। यहाँ पे कैसी कम्युनिटी है? सही है लोग? ठीक है, लोग के रुखे हैं थोड़े? सही है। रिच कम है थोड़े, है ना? पैसा कम है उस तरीके से। थोड़ा आगे करना सर, सर जी थोड़ा सा। नाटा सही पड़ा है। कूद रही क्या ये? हाँ साहब, कौन सा सर ये? कुशल्या डैम। पानी पता नहीं है या नहीं, थोड़ा सा दिखा था मेरे को जब ये एहसास हुआ कि नदी आगे पानी है ना। पानी जहाँ होगा सर रुकिएगा थोड़ा।
पानी कहाँ, बालू दिख रहा है क्या? पानी कहाँ दिख रहा है उसमें? दिख रहा था ना, अंदर वाली साइड ले लूं। है आगे रास्ते है सब कुछ, हंसने की बात नहीं है। अरे ऐसे फेंक देना ना, ये पानी किसी को जाएगा। पानी में जाएगा तब ना। हाँ? अरे पानी साथ है पानी। पानी कहाँ है? ये तो रुका हुआ पानी है। डैम है ना, वो है ना, डैम है, चलिए। बहता हुआ पानी नहीं है। बहता हुआ पानी नहीं, और डैम बहुत ऊंचा है। हाँ, आगे देखेंगे चलिए। ये तो रुका हुआ पानी है ना। कल फ्रूट मार्केट इस वक्त गए थे अपना। कोई फायदा नहीं है, ये तो रुका हुआ है। ठीक है सर, हाँ रुका हुआ है। हाँ, कोई फायदा नहीं। टाटा साहब की तरफ मोड़ना तो गद्दर आएगी, है ना सर? गद्दर का चल रहा होगा। ये जाने इंडस्ट्री आनी चाहिए यहाँ, है ना सर? इंडस्ट्री भी है यहाँ, लगभग यहाँ माइनिंग का काम ज़्यादा है ना। सर यहाँ बस वो निकलते हैं, क्या कहते हैं, रेत और वो। एक्चुअली यही तो अपने अपने पता क्या है, जनरली जब आप मकान बनाते हैं हाँ अपने को ये लगता है कि तो रेता हो गया, बजरी हो गया, हाँ प्रेशर हो गया, सीमेंट हो गया, हाँ। कि वो लोग कुछ ना कुछ फैक्ट्री में मतलब प्रोडक्ट करते होंगे, लेकिन वो नेचुरल होते हैं। हाँ, निकलता तो यहीं से है वो। और जैसे बोलो यहाँ सीमेंट तो नहीं निकलता था। तो पथरी से बनता है। सीमेंट रिफाइन होके पूरा बन जाता है ना मेरा। रिफाइन हो गया। बेसिक रिसोर्स तो मेन तो बजरी और रेता तो सीधा निकलता है। भी कुदरत से ही आता है ना, नेचुरल वही है ना। देखिए होली जबरदस्त चल रहा है। होली सही तो यूपी बिहार में खेली जाती है। हाँ, उधर खेला जाता है होली। वहाँ का तो आ रहा है ये भी। अपने हरियाणा की तरफ नहीं खेली जाती है। हरियाणा के जो हाँ वो उधर गाँव तरफ जो है ना, जो है वो तो लट मार होली भाई साहब वहाँ पे। वो तो करो हिसार साइड में, इधर जींद में जींद लट मार होली है। वहाँ तो पता है लेडीज कोड़ों से पीटती है ना पुरुषों को। क्या है? हरियाणा के अंदर, हरियाणा के जो पर्टिकुलर 2-4 जो मतलब जिले हैं,
वृंदावन में जो होली होता है नहीं, सब में वो आता है बाहर से फॉरेनर से, वो तो फूलों से खेलते हैं। हाँ, तो क्या है? फूलों से रंग भी से वो निकलता है। एक क्रिश्चियन और मतलब उसके लिहाज से वो शुरुआती दौर से वो बना हुआ है ना, वो तो एक नेचुरल अच्छा खेलने का तरीका है ना। यहीं से अपन जाएंगे ना, बीच में रुके थे मैं रस्तीश, तो वो एक पॉइंट आते हैं, बाकी दिखाऊंगा आपको। ये पर आप ये देखो, यही गग्गर है सारा, उधर वाला आपका देखिए इसका पोर्शन कितना अंतर है। थापली, वो जो अपनी वीडियो के अंदर यूज नहीं किया, 5 किलोमीटर ही गए यहाँ से, उससे आगे जाके 10 किलोमीटर आगे मोरनी है। जो मोरनी हिल्स प्रॉपर जो जिसको मोरनी हिल्स अपन कहते हैं, तो डेस्टिनेशन। देखिए अब हम जा रहे हैं मोरनी की तरफ, अपने घर से बाहर जा रहे हैं। नहीं है, नेचुरल सी बात है। इसमें 8% हो, 10 भी 80% तो होगी। इधर जाना क्या? दादा शिव मंदिर इधर है। अपन तो सीधे जाना। सीधा जाना अपने टिक्कर ताल 28 किलोमीटर रहेगी यहाँ से। मादना दादा स्वामी सत्संग व्यास के मेरे आगे यहाँ नहीं, वहाँ तक चलना है अपन टिक्कर ताल तक। देख लो सर, चलना है चल पड़ेंगे। अपन क्या करना है सर? चलाएंगे सर, वहाँ बैठ रहेंगे। 2.5 किलोमीटर है। एक बार हम फंस लेते सर यहाँ पे। मेरी गर्लफ्रेंड का पेपर सर, हम उसको दिलाने आगे पेपर है यहाँ पे। दिलाने के आगे सर पहले तो वहाँ से चले ना, 11 से चले। मैं सोया ही रह गया, उसका पेपर, उसके फ़ोन आए पता ही नहीं लगा। पहले तो वहाँ गंदे वाली लड़ाई, तो बस पे हम पीछे पीछे गाड़ी पे गया मेरा दोस्त, यहाँ पहुँचे सर गाड़ी पे चंडीगढ़। पेपर दिलाया, पेपर के बाद वो मेरे कज़न को सारे कहते परमाणु चलते हैं, परमाणु के कहते मोरनी चलते, मोरनी चल ले गए। रात को सर पहुँचे हम अराउंड 1-1.5 बजे, रास्ते गुम हो गया सर हमारे को। सर आगे खाई और हमारी गाड़ियाँ सीधी सीधी जा रही हैं सर। लोग हमें इशारा भी करते रहे, मैं उनको कहूँ सालों रोको मत, मैं कुछ नहीं होता, यहाँ कुछ लोग होते हैं पकड़ पकड़े पीठ बना दे अपने को, उसको सुन ले कुछ। हम सीधा सीधा जाते रहे सर। फिर वो आगे जाके शुक्र है उसने ब्रेक लगाई, कहता साला आगे रास्ता ही नहीं है, हमारी गाड़ी पीछे से कहता खाई है और मुड़ भी नहीं सकते सर, अब फंस गए सर। बड़ी मुश्किल गाड़ियाँ मोड़ी सर। सिंगल रोड होगा, सिंगल रोड सर, हम आगे जा रहे हैं, जैसे यही रोड है सर समझ लो, आगे खाई है और 2 गाड़ियाँ, एक गाड़ी हमारी पीछे, एक आगे। बड़ी मुश्किल है सर।
बीचों बीच घर बना रखा है, कितना खतरनाक है ना। कुछ और ही है ये। होटल है, होटल हाँ होटल है। हरियाणा के अंदर यही तो सिर्फ एक एरिया है जो हिली है। बाकी तो है ही नहीं थी। हाँ। थोड़ा बहुत ये मतलब बस पंचकुला का थोड़ा बहुत पार्ट है। रहना तो मुश्किल ही है सर यहाँ, है ना। वो पता है क्या, अपने को अच्छा लगता है, अपन घूमने आते हैं ना, हाँ। वो चीज़ें अच्छी लगती है, लेकिन इनकी लाइफ बहुत जटिल है। टफ लाइफ है इनकी भाई। और सबसे जो चीज़ अपने को खूबसूरत लगती है, ये तो कुछ ही नहीं है ले रही। जब अपन हिमाचल के पीक पे जाते हैं, मनाली और वहाँ जाते हैं, जब अपन देखते हैं छोटे छोटे घर, फिर अपने को अच्छा लगता है कि हाँ यार यहाँ होना चाहिए, अपना भी घर यहाँ होना चाहिए। जो है उनको कितना उनकी दिक्कत लाइफ होता है। बड़ी बहुत ही, जितना अपन अपना महसूस नहीं कर सकते उतनी मुश्किल होती है। क्योंकि वो क्या करते हैं, मतलब मेरे ख्याल में 15-20 दिन तो अपने घर से बाहर नहीं निकलते नहीं है सर। और वो सिलेंडर लेके जाना हो नीचे, वो सारा इकट्ठा कर लेते हैं ना, 15-20 दिन का मतलब पशुओं का चारा और वो सारा अड़क पड़क। वही कहानी है, हर एक बंदे की ना लाइफ दूसरे से ना बेटर लगती है। हाँ। वही कहते हैं ना कि दूसरे की थाली में लड्डू मतलब बड़ा दिखता है। ये है वो बंद पड़ा है अभी, लेकिन ये घूमने वाली चीज है। वो दिखाऊं पॉइंट क्या, गग्गर बड़ा वो पीछे। नींद भी आने लगी, थोड़ी सी सुस्ती आई है। ये दिखाता हूँ। ये रहे सर, ये नहीं वो नदी वाला इधर है इलाका। चलिए अब नदी के इलाके की तरफ हम किसी और रास्ते की तरफ आ गए हैं। ये भी थोड़ा डिफरेंट वे लग रहा है, नीचे को जा रहे हैं हम। समोसा, पकौड़ा, ब्रेड ऑमलेट, अंडा भुर्जी।
हाँ जबरदस्त।